ऑफिस से जस्ट निकल रही हूँ मैं। और मैंने उस दिन बोला था स्नो स्टॉर्म, लेकिन आज जो पक्का है ना वो बहुत ही ख़तरनाक हो रखा है। उड़ रही है बर्फ़ बहुत ज़्यादा, -7 टेम्परेचर है, बहुत ठंडी हो रखी है, मतलब बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। अभी मैं ऑफिस से निकल के मॉल जा रही हूँ, मैं घर के लिए सामान लेना, और लिटरली बहुत ही हैवी स्नोफॉल हो रखा है। जूते ले लिया मैंने, चलना तब भी बहुत मुश्किल हो रहा है क्योंकि बहुत ही स्नो गिर भी बहुत ज़्यादा रही है, लेकिन जो हवा चल रही है ना वो उससे भी ज़्यादा है, तो उड़ा ले रही है सब कुछ साथ में, और ये सीधे आंखों में पड़ रही है। वहाँ सामने जाना है हमें, लेकिन वो बहुत दूर लग रहा है। बहुत ज़्यादा तूफ़ान आ रखा है। मैं लाइफ में पहली बार इतनी ज़्यादा स्नो फेस कर रही हूँ, और अभी मेरे दिमाग में बस इतना चल रहा है कि मुझे उस मॉल के अंदर जाना है। बाहर ना ऐसे बहुत ज़्यादा स्टॉर्म आ रखा है। मैं ऐसे रिकॉर्ड कर रही थी, लेकिन ऐसी वाली सिचुएशन हुई कि मुझे लगा मैं उड़ जाऊंगी, जो हवाएं चलना चालू हुई, और साथ में मतलब बहुत ही तेज़ सब कुछ ऐसे उड़ रहा है बाहर बहुत ज़्यादा। तो मैंने चुपचाप से मोबाइल बंद कर दिया और मैं अंदर आ गई हूँ। और अब बहुत सारी ट्रेनें जो हैं वो कैंसिल हो गई हैं घर जाने के लिए, क्योंकि वेदर इतना ख़राब है। मतलब बहुत सारे एरिया की ट्रेनें कैंसिल है, बहुत डिलेड है। तो देखते हैं घर कैसे पहुँचेंगे, पहले सामान लेते हैं थोड़ा बहुत। आज सामान ले जाना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि चला ही नहीं जा रहा है, तो सामान कैसे लेके जाएंगे। लेकिन क्योंकि घर में ऑयल भी ख़त्म हो रखा है, सब्जियां नहीं है, बेसिक आलू प्याज नहीं है, तो सामान तो लेना पड़ेगा। बट देखते हैं कि हम कैसे लेके जाएंगे, क्योंकि चलना भी बहुत मुश्किल है। तुम स्नो को फेस भी नहीं कर सकते। अगर तुम स्नो की तरफ टर्न हो रहे हो ना, तो वो मतलब बहुत तेज़ लग रही है, और ऐसे घूम के खड़े हो रहे हो तो भी बहुत ज़्यादा। आई डोंट नो, टेम्परेचर बहुत डाउन है एंड तबीयत भी मेरी ख़राब है, मतलब फीवर है कॉन्स्टेंटली मुझे। पर देखते हैं, घर तो जाना ही है, यहाँ ऑफिस में नहीं अटक सकते। लिडिल जा रहे हैं हम, ऑफिस के जस्ट नीचे भी लिडिल है। पहले हम ये सब्ज़ी वगैरह सब वहीं से ले लेते थे, लेकिन अब वहाँ पे सिर्फ जो सामान आता है वो सेल लगी है वहाँ पे, तो बस वही सामान आता है। मतलब खाने वगैरह का सामान वहाँ नहीं होता है, तो अब हमें मॉल के अंदर आना पड़ता है, ट्रिपला के अंदर, यहाँ से लेना पड़ता है, और उसमें भी सबसे नीचे वाले फ्लोर में है लिडिल। तो बस अभी हम आ गए हैं, और बेसिक जो घर का सामान है वो मैं ले लेती हूँ।
बन, डोनट और ब्रेड स्लाइस विद चीज़, ये सारी चीज़ें भी मिलती हैं। अगर आपको इंस्टेंट कुछ चाहिए खाने के लिए, आपको भूख लगी है तो आप खा सकते हो, अच्छे होते हैं ये, हमने ट्राई किए हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप कुछ भी खाते हो ना तो आप उसके इंग्रेडिएंट ज़रूर देखो कि वो किस चीज़ से बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पे मतलब अगर आप वेजिटेरियन हो या अगर नॉनवेज में भी आप स्पेसिफिक चीज़ें खाते हो तो बिल्कुल ही आप पहले इंग्रेडिएंट्स देखो, उसके बाद ही खाओ। सामान लेके बस हम ट्रेन का वेट कर रहे हैं और इतनी हिम्मत नहीं है किसी की कि बाहर जाके खड़े हो जाएं, तो बस अंदर ही खड़े होके वेट किया जा रहा है। यार उनको बंद करना पड़ेगा। ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे घर के रूट के लिए ट्रेन कैंसिल नहीं हुई है अभी। हाँ, स्ट्रगलिंग, बहुत स्ट्रगलिंग। थोड़ी दूर चलने में ही हालत ख़राब हो गई है। ना आगे का दिख रहा है रोड, रास्ता कुछ समझ नहीं आ रहा है। बहुत ही एक्सट्रीम स्नो स्टॉर्म आ रखा है। हमें उतना सा रास्ता तय करने में, जो मेरे ऑफिस जाते टाइम मैं बस से उतर के फिर ट्रेन में चढ़ती हूँ, वहाँ तक में कम से कम 7 मिनट लगे। आँखों में कुछ दिख नहीं रहा है क्योंकि ये सीधे पड़ रही है और ये जितनी ऊपर से गिर रही है उतनी नीचे हवा के साथ उड़ रही है और हवा इतनी तेज़ है कि हमें चला भी नहीं जा रहा। और अब मेरी बस आ गई है। जस्ट अभी घर आके बैठी हूँ मैं और बाहर इतना ज़्यादा हार्श वेदर हो रखा है ना। -7 था, अभी मेरे फ़ोन में -9 टेम्परेचर दिखा रहा है, तो टेम्परेचर बहुत डाउन है। साथ में जिस तरीके से स्नोफॉल और हवाएं चल रही हैं वो बहुत ज़्यादा है। काफ़ी ज़्यादा ऐसे बर्फ़ गिर गई है, मतलब ऐसे पैर, मतलब समझ में आता है अब चलो ना कि कितनी मोटी एक परत बन गई है बर्फ़ की। तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ है और कॉन्टिन्यूसली गिर रही है, पता नहीं कब तक गिरेगी। तो देखते हैं कैसा होगा। बट यही था मेरा पहला एक्सपीरियंस। अब मैं जाके खाना वगैरह बनाती हूँ और चुपचाप से अपने घर में सो जाती हूँ। मतलब पहली बार ही मैंने इतना ज़्यादा स्नो फेस किया है, तो काफ़ी अलग था। बट होपफुली आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। सी यू इन अ नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन एंजॉय एंड कीप वॉचिंग। बाय बाय।